जय माता दोस्तों, एक इसमें आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को FND की A150X की साउंड टेस्ट करने वाला हूं दोस्तों। और उससे पहले मैं आपको बता दूंगा कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरह के मैं और भी वीडियोस बनाता हूं और बहुत सारे वीडियोस आने वाले हैं। बहुत सारे फाइट क्लब वीडियोस, व्हाट्स इनसाइड वीडियोस भी आने वाले हैं। घंटी का दबाना मत भूलना जिससे आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। तो दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे आपको A150X की। तो इसके अनबॉक्सिंग वीडियो में मैंने आपको बताई हुई थी। यहाँ पे 4 इंच का ऊपर मिलता है जो कि 14 वाट RMS का 4 ohms का है। और यहाँ पे जो स्पीकर्स मिलते हैं दोस्तों वो 3 इंच के स्पीकर्स मिलते हैं 14 वाट RMS का। तो जो टोटल आउटपुट है स्पीकर्स की वो होगी 28 वाट RMS स्पीकर्स की और ऊपर के 14 वाट RMS। तो टोटल आउटपुट होगी आपको 42 वाट RMS की, और आप बोल सकते हो 4200 वाट PMPO। तो चलिए दोस्तों कुछ गाने बजा फिर मैं आपको इससे साउंड क्वालिटी के बारे में बताऊंगा। मैं आपको बताऊंगा कि इस प्रोडक्ट को आपको इस प्राइस रेंज में लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, किसको लेना चाहिए दोस्तों। तो दोस्तों जैसे कि आप लोगों ने साउंड इसकी सुने, यहाँ पे आपको साउंड सुनकर समझ में आ गया जो इसकी स्पीकर्स की लाउडनेस है। 2014 वाट RMS की स्पीकर्स लगाए गए, 3 इंच के स्पीकर्स है। टोटल आउटपुट स्पीकर्स की 28 वाट RMS है। तो वहाँ पे आपको काफ़ी अच्छी साउंड आ रही है, काफ़ी लाउड है। मेरा जो रूम है वो काफ़ी बड़ा है, बट उस हिसाब से भी इसकी जो साउंड आ रही है वो काफ़ी अच्छी आ रही है। अगर आपका रूम 10, 12, 14 भी है तो भी काफ़ी अच्छी आएगी। यहाँ पे जो बेस क्वालिटी आप सुन रहे हो दोस्तों, बेस जो है 4 इंच का बेस यहाँ पे देखिए 4 इंच का ऊपर लगाया गया है 14 वाट RMS का। बट इसकी जो इफेक्ट है, जो साउंड है, जो क्लैरिटी, जो बेस की इफेक्ट है वो काफ़ी अच्छी है। 4 इंच के हिसाब से बहुत ही अच्छी है। आपको खुद ही समझ में आ गया। मैं कुछ गाना को बजाता हूँ तो उसमें आपको ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा, बट आपको नॉर्मल गाने बजाते हो तो उसमें ज़्यादा बेस नहीं है तो आपको बेस इफेक्ट ज़्यादा समझ में आएगा नहीं। बट हेवी बेस वाले गाने में आपको बेस इफेक्ट काफ़ी अच्छी लगती है। अगर आप नॉर्मल गाने बजाते हो तो इसकी जो साउंड की क्लैरिटी जो स्पीकर से आ रही है, जो ऊपर की इफेक्ट आ रही है, वो दोनों अलग अलग आ रही है। मतलब आपको काफ़ी अच्छा समझ में आएगा। अगर आप स्पीकर्स को और भी दूर प्रेस करो और भी अलग से दूर से प्रेस करो तो जो इफेक्ट आएगा साउंड का, जो क्लैरिटी आएगी वो काफ़ी अच्छी आएगी। इसमें बहुत ही काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पे फ्रंट में आपको ऊपर का इफेक्ट फ्रंट में ऊपर लगाया गया है, इसकी वजह से अच्छी है। बट इसकी जो बेस के जो ऊपर की क्वालिटी है दोस्तों वो नॉर्मल ऊपर से काफ़ी अच्छी है। इस वजह से इसकी जो प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा हाई है दूसरे के मुकाबले। तो अगर आपको बजट है दोस्तों 3500 रुपये का और उससे कम में भी अगर आए तो ये काफ़ी अच्छा है। बट अगर थोड़ा सा बजट है तो आप इससे ऊपर के मॉडल्स भी आते हैं। आपको F38X 380X आएगा, फिलिप्स का MMS 4545 भी आता है। तो ये सब बहुत सारे ऑप्शंस है और मैं कुछ वीडियोस भी बनाऊंगा फाइट क्लब के, फिलिप्स के साथ और FND के साथ। तो उसमें आपको ज़्यादा समझ में आएगा कि इसकी इफेक्ट ज़्यादा अच्छी है। बट अगर आपको ये मॉडल पसंद है और आपको काफ़ी मतलब हेवी बेस नहीं चाहिए बट स्टैंडर्ड बेस, बढ़िया बेस चाहिए तो आप ये प्रोडक्ट खरीद सकते हैं। नो डाउट किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं है यहाँ पे, बस आपको डिस्प्ले वगैरह नहीं मिलता है। बट बाद बाकी आपको जो भी है NFC हुआ, ब्लूटूथ हुआ, FM हुआ, रिमोट सब कुछ है यहाँ पे आप, तो ये प्रोडक्ट आप ले सकते हैं। तो दोस्तों ये थी मेरा आपको साउंड टेस्ट FND के A150X की। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो इसको लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए, नीचे कमेंट कर दोस्तों। धन्यवाद। जय माता दी।